पे जीजा जी के माँ और उसके बहन लोग आलू निकाल रहे हैं, तो आज चलो वहाँ पे चलते आए। सो गाइस, आप सब इसको जानता ही होगा। बातों ये है इसका देखा यूट्यूब चैनल में ब्लॉग भी है, ठेले जामू। Hello everybody, welcome back to her channel. So this is us in a Keleng यानी कि फार्म। एक्चुअली हम लोग आलू खोदने आया है, आलू निकालने आए। हम लोग लगाया था आलू नहीं है, वो टोकरी में देख सकते हैं आप, बाद में दिखाएगा इसमें। This one is potato, एकदम organic potato निकल रहे। विषया video 같이 매렵지. यार देखो तो ट्विंस वाला, ओ मेरी लव वाला आलू है। इतनी खुशी मुझे आज तक। आलू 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 ले लो, आलू ले लो। आलू तो हम आलू ini adalah sup ya hilang lah. Ayah ya nanti apa देखो चांगमो को इतना बड़ा बड़ा आलू मिला। आलू मेरा खुद का जैसे। अभी बारिश गिर रही है, बारिश। It's raining. हमको देखो तो वहाँ से मन पत्ता काट के लेकर आ रहे। सब्जी क्या बनाएगा लाटून? chamin बनाएगा। So she's going to make chutney. Wow, show the chives. So ये है फार्म हाउस। देखिए यहाँ पे लंच की तैयारी चल रही है। हो जाएगा हाथ में क्या एक्चुअली पूरा अभी आलू निकल के नहीं हुआ, लेकिन बारिश गिर रही है, तो इसका वजह से हम लोग अभी लंच बनाने के लिए यहाँ पे आ गया। चटनी आलू फॉर लंच। Yeah. Wow. This is a chutney. लेम तो है। हम लोग जब भी खेती आते हैं ना, this is a like best lunch we can say. मतलब ये सबसे टेस्टी वाला लंच होता है। When you come to खेती काम करेगा, थकान मिलेगा, चटनी और चावल खाएगा, प्लस अंडा खाएगा। तो ये मन पत्ता, which is like spring onion जिसे है, chives. फैमिली उनका फैमिली से स्प्रिंग ऑनियन फैमिली से मन पत्ता धनिया। ये रहा हम लोग धनिया पत्ता अपना खेती से, लाइक एवरीथिंग इज ऑर्गेनिक, लाइक किसी में भी। ये है अंडा जो कि हमने घर से बना के लेके आया। सो अभी हम इसको भी मिक्स करने वाला। मैं हैंड इज क्लीन ना, इतना बड़ा बड़ा हाथ मत दिखाओ यार। काम पे क्या हलम भी पुत्ता है।
इतने दाल के साथ में उबलने देगा अभी हम लोग। We'll add some salt. इसको क्या बोलते हैं? सारों साफ फूकते हैं। सारों है। यहाँ से हम लोग प्रेशर डालते हैं ना, तब एकदम एक ही फोर्स में जाके फूक करके जल जाते हैं। पूरा तो बन सकते हो। अभी हम लोग जन बना रहे हैं, जो कि हम लोग का मुनपा में बहुत फेमस होते हैं। जब भी हम लोग खेती आते हैं जन और चमिन खाते हैं। एंड दिस इज रागी एंड वीट मिक्स किया है मैंने। एक्चुअली मेरा एक वीडियो में मैंने बनाया हुआ है, इसी जगह में बनाया है, हम लोग जो मुनपा फूड के बारे में, लोकल फूड के बारे में। सब लोग चेकआउट कर सकते हैं दीदी का वहाँ से जाके। तो पहले पानी उबल के इसको पूरा डाल देते हैं हम लोग। पहले पानी उबलने देना है अच्छे से, फिर इसको डाल देना है। डालने के बाद भी थोड़ा उबलने देना है, सो दैट लाइक अच्छे से पक जाए आपका आटा, जो अच्छा ना रहे। पूरा मिक्स कर सकते हैं ऐसे करके। इतना सुंदर, मतलब बढ़िया से उबलने देना है। देखो यहाँ से ऐसे ऐसे इधर से भी छलना है, इधर से भी छलना। इसका नाम जंजिया है, जंजिया। इससे हम लोग जन खिलाते हैं। इसमें तो भूत यहाँ से। हाँ, लक्ष्य को तो है सो। देखो जो बोलते हैं सकता है। जब तक नहीं पकेगा उसको ऐसे हिलाते जाना है। यहाँ वाह टेक्निक टेक्निक कभी देखा क्या? देखो वाह व्हाट अ टेक्निक। ओके सो डन इज रेडी। बट अभी हम लोग ये आलू का चटनी बनाने वाले हैं। दिस इज प्याज एंड टमाटो, जो हमने एकदम मीन करके नहीं काटा है, काटना चाहिए था। और यहाँ से हम लोग डालने वाले हैं चिल्ली। हम लोग धनिया डालेगा, उन्हें मिक्स में ऐसे ना नमक लोग डाल के, ये लोग डाल के मिक्स करेंगे। सॉल्ट हम लोग थोड़ा सा डालेगा। तो ये है तेल। और टुगेदर मिक्स एंड दिस इज आलू चटनी, जो नेपाली लोग में बहुत फेमस है। ये नेपाली लोग खाते हैं ना, बहुत बिरु राइस सन इसलिए मैंने बोला कोई मर गया लगती है। It's time for lunch and I'm having zan with this aloo ka chutney and it's totally fantastic. भी रोक किया है, तभी हम आलू निकालने के लिए। यार देखो ये पीच ट्री है, पीच ट्री। दिस इज पीच ट्री, माय बेबीज। मैंने पाला हुआ है इनको। खाना दिया? खाना क्या, बारिश देते भाई, बारिश तुम देते हैं? यार देखो वो देखो। जरा मत लगना। तो गाइस तो ये सब है कीवी का पेड़, जो कि बहुत जल्दी ये कीड़ा ने पूरा खा चुका है पूरा। गाय ने खा दिया। कीड़ा ने खाया? गाय ने भी खाया, नहीं तो बहुत सुंदर सुंदर कीवी निकलते यहाँ से। नहीं, गाय ने खाया इसलिए इतना सुंदर निकला, वरना गाय ने खाता तो निकलना ही नहीं था। ये जाइए हवा खाइए, जूते खाने वाली बात क्यों करते हैं?
गाय ने खाया इतना इसलिए लंबा लंबा निकला वरना बहुत छोटा था। गाय ने खाया इसलिए इतना सुंदर सुंदर निकला तो तो गाइस फिर से बारिश शुरू हो गया तो इसलिए अभी हम लोग को फिर से वापस तोड़ मार के आना पड़ा। ऑर्गेनिक लाई पत्ता खेती से निकल के लेकर आया, एकदम खेती से निकाला वाला धनिया। तो जामू इसको अभी बिक्री करने वाला है। जामू कुछ बोलेगा? सब्जी मंडी में जाके बिक्री करेगा, पैसा लेगा। पैसा ही पैसा होगा। फोन कर देगी मुझे बिक्री करके। इतना आलू मिला कितना होगा बस्ता? आज कभी नहीं, उस दिन कभी तो उस दिन का ये अलग का ना तो सूख आज बहुत गीला गीला है। Guys, now I'm going to end my video here क्योंकि बारिश का वजह से हम लोग और खेती में जा नहीं पाएगा और आलू निकल नहीं पाएगा। And guys, please, Zamu. Yeah guys, if you really did enjoy this video with us and with her, please make sure to like her video and do share also, and make sure you subscribe to her channel, and make sure you guys subscribe to my channel also. It's Thile Zangmo, Z for zebra and M for, I mean it's MU man. Both look confused ho jate MO or MU mein. Whether she's going to anyway she's going to leave a link behind, like down, so you can go and check out my new videos. Like मैं बहुत कम डालती हूँ वैसे. So guys, don't forget to subscribe her channel also. I'm going to share the link below, and I hope you all have enjoyed my today's video. So bye. Bye bye. See you all in the next video. Subscribe कर दो भाई.